पार्टी निरंतर बेरोजगार और असहायों के समर्थन में कार्य कर रही है, लेकिन कहीं न कहीं उनकी योजनाओं में उनके क्रियान्वयन करने में कहीं न कहीं बहुत दिक्कतें आती हैं। आप किसी भी कार्यालय में जाएंगे, आपको एक लंबी प्रोसेस से होकर गुजरना पड़ेगा, लेकिन योजना तो चल रही है, लेकिन क्रियान्वयन में लंबा समय लगता है। प्लस चूँकि मैं आउटसोर्स कर्मचारी हूँ, प्राइवेट कर्मचारी हूँ, मैं अपनी विडम्बना इसके ज़रिए ये बताना चाहता हूँ कि जैसे आज हमें 9,000 रुपये मिल रहा है, वही काम संविदा वाला भी कर रहा है, वही काम रेगुलर वाला कर रहा है। रेगुलर वाले को 24,000 रुपये मिल रही है, संविदा वाले को 19,000 रुपये मिल रही है, हम 9,000 में कर रहे हैं। उसके बाद भी उन्हें सरकारी छुट्टियाँ और बहुत सारी चीज़ों का लाभ मिलता है, हमें कोई लाभ नहीं, और हमारा कार्यभार भी उनसे ज़्यादा है। तो ये जो पक्षपात की भावना है या पक्षपात देखा जा रहा है, जो हमारे साथ ये गलत हो रहा है, तो उसे वो इसके ज़रिए करें।